यहाँ से स्टेशन को स्किप करते हुए जा रहे हैं अपन। बट एक्चुअली प्रॉब्लम ये है कि मैं भूल चुका हूँ कि क्या मैं सही रूट पे जा रहा हूँ या फिर नहीं जा रहा हूँ, क्योंकि शायद मुझे ऐसा लगता है कि मैंने एक सिग्नल को मिस कर दिया है। तो बस वही थोड़ा मुझे लग रहा है, कोई एक्सीडेंट ना हो तो ही ठीक रहेगा। ये बढ़िया सा स्टेशन बनाया है इन्होंने, एक मालगाड़ी खड़ी है, डब्बे वगैरह कंटेनर्स खड़े हैं उधर। हल्की सी वो शिकवा रहेगी कि यार थोड़ा सा ध्यान देना था उधर, बाकी ठीक है। और सामने वो वो बच गए यार। अब इसमें गलती किसकी थी ये बताओ। ये ड्राइवर ने इतनी आगे गाड़ी खड़ी करके रखी है, कोई भी क्रॉसिंग पे प्रॉब्लम आनी थी। बहुत बहुत पास पास बचे हैं अपन, बहुत पास पास, बिल्कुल पास से निकल के गए इसके अपन। ऑलमोस्ट टच कर ही गए थे, ऑलमोस्ट हमारी ट्रेन डिरेल कर ही गई थी यार। तो ज़रा समझना होगा, मुझे लग ही रहा है कि मैं गलत रूट पे हूँ और मुझे लग रहा है गेम थोड़ा संकट में। यहाँ तो मैं बच चुका हूँ, लेकिन मुझे नहीं लगता कि शायद आगे बच पाऊँ। फिलहाल ये ट्रेन देखो ग्रीन कलर की है, ये निकल गए भाई, इसको क्रॉस अप करके अपन निकल रहे हैं और आगे की ओर चलेंगे।